लोटस आयुर्वेदा इंडिया में आपका स्वागत है। मैं हूं उत्पल चौधरी। आज हम बात करेंगे सर्दी जुकाम जैसी समस्याओं में रामबाण है लता कस्तूरी। मैं आपको बता रहा हूं इसका सेवन कैसे करना है। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। लेकिन उससे पहले बोलना चाहूंगा, चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन की घंटी बजा दें, जिससे हमारे आने वाले सभी वीडियो सबसे पहले आपको मिले। तो आइए शुरू करते हैं। आयुर्वेद में बीमारियों के इलाज के लिए तमाम तरह की जड़ी बूटियों का इस्तेमाल किया जाता है। आयुर्वेदिक जड़ी बूटी का सेवन बीमारियों के इलाज में प्रभावी और सुरक्षित भी माना जाता है। भारत में उगने वाली जड़ी बूटी लता कस्तूरी भी एक शक्तिशाली औषधि है। इसका इस्तेमाल पुराने समय से ही बीमारियों और समस्याओं के इलाज में किया जाता रहा है। लता कस्तूरी का वैज्ञानिक नाम साइन हिबिस्कस एबेलोमोसिस लिन है। अंग्रेजी में इस औषधि को मस्क मालो कहा जाता है। सर्दी जुकाम और बुखार जैसी स्थितियों में लता कस्तूरी का इस्तेमाल रामबाण होता है। सर्दी खांसी और बुखार में लता कस्तूरी के फायदे। लता कस्तूरी का सेवन करने से शरीर को अनेकों फायदे मिलते हैं। इसमें मौजूद गुण और तत्व शरीर को हेल्दी रखने और बीमारियों से छुटकारा शरीर को हेल्दी रखने और बीमारियों से छुटकारा दिलाने में मदद करते हैं। लता कस्तूरी में एंटी माइक्रोबियल, पित्त दोष कम करने वाले और कफ शामक गुण पाए जाते हैं, जो सर्दी खांसी जुकाम बुखार में फायदेमंद होता है। इसका नियमित रूप से सेवन करने से इन समस्याओं से छुटकारा मिलता है। तो पहले हम जानें लता कस्तूरी के गुण। इसमें मौजूद गुण सूजन को कम करने में मदद मिलती है। ये कई तरह की हानिकारक बैक्टीरिया को खत्म करने में मदद करता है। पित्त दोष को संतुलित करने में मदद करता है। कफ दोष को कम करने में प्रभावी है। लता कस्तूरी के फायदे क्या हैं वो भी आपको बता रहा हूं। खांसी में राहत। लता कस्तूरी की पत्तियों को रस या काढ़ा पीने से खांसी में आराम मिलता है। इसमें मौजूद कफ शामक गुण कफ को कम करते हैं। बुखार कम करने में मददगार। लता कस्तूरी बुखार को कम करने में मदद करती है। इसके लिए लता कस्तूरी की पत्तियों का रस या काढ़ा दिया जा सकता है। सर्दी जुकाम में लाभकारी। सर्दी जुकाम के लक्षणों को कम करने में ये फायदेमंद है। लता कस्तूरी पाचन क्रिया को बेहतर बनाने में मदद करती है। लता कस्तूरी का उपयोग कैसे करें? लता कस्तूरी का इस्तेमाल कई तरीकों से किया जा सकता है। ताजी पत्तियों का रस निकालकर इसे शहद के साथ मिलाकर सेवन करें। लता कस्तूरी की पत्तियों को पानी में उबालकर काढ़ा बनाएं और ठंडा करके पिएं। पत्तियों को पीसकर लेप बनाकर प्रभावित क्षेत्र पर लगाएं। इससे आपको फायदा मिलेगा। तो ये था हमारा आज का वीडियो। आपको कैसा लगा हमें अवश्य बताएं। धन्यवाद।